हाय फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। मैं हूं अनुष्का। इवेंट गोरी में आपका स्वागत है। तो कल हमने सीखा था साउंड ऑफ वॉवेल ओ, तो आज हम सीखेंगे साउंड ऑफ वॉवेल यू। लेट्स गो। साउंड ऑफ वॉवेल you. Sound of vowel U. Use of vowel U. आज हम सीखेंगे साउंड ऑफ वॉवेल यू के बारे में। सी डैश पी, सी यू पी। कप यानी कप जिसमें हम दूध पीते हैं। नेक्स्ट है टी डैश बी, टी यू बी। टब यानी टब जिससे हम नहाते हैं। नेक्स्ट है एस डैश एन, एस यू एन। सन यानी सूर्य। जी डैश एन, जी यू एन। गन यानी बंदूक। G-U-N gun. H dash T, हट यानी झोपड़ी। नेक्स्ट है N dash T, नट यानी अखरोट। फिर नेक्स्ट है C dash B, C-U-B कब, कब यानी शेर का बच्चा। फिर नेक्स्ट है बी डैश डबल एल, बी यू डबल एल। बुल यानी बैल। नेक्स्ट है आर डैश एन, आर यू एन। रन यानी दौड़ना। फिर नेक्स्ट है बी डैश एस, बी यू एस बस, बस यानी गाड़ी। नेक्स्ट है एफ डैश एन, एफ यू एन फन, फन यानी जोक करना, मनोरंजन करना। अब हम इसे वापस से रीडिंग करते हैं। यूज ऑफ वॉवेल यू, सी यू पी कप, कप यानी कप। टी यू बी टब, टब यानी टब। एस यू एन सन, सन यानी सूर्य। जी यू एन गन, गन यानी बंदूक। एच यू टी हट, हट यानी झोपड़ी। एन यू टी नट, नट यानी अखरोट। सी यू बी कब, कब यानी शेर का बच्चा। बी यू डबल आर बुल, बुल यानी बैल। आर यू एन रन, रन यानी दौड़ना। बी यू एस बस, बस यानी बस। एफ यू एन फन, फन यानी मनोरंजन करना। Today's moral यानी आज का सुविचार। If you give respect, respect, you will get respect. You will get respect.
If you give respect, you will get respect. इज्जत दोगे तो इज्जत मिलेगी. If you give respect, you will get respect. अगर आप इज्जत दोगे तो आपको इज्जत मिलेगी. प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब दिस वीडियो और कमेंट में जरूर बताना मैंने कैसा पढ़ाया. बाय बाय.